चंपा आया मजा, चलता हूँ, तू पड़ी रहे यहीं। यार बाबू भाई आज तो मजा ही आ गया। इसमें क्या है, ये तो मेरे लिए बच्चों का खेल है। पीछे देख पीछे। यार राजू भाई क्या कहता है, इसको सेट करें क्या? यार बाबू भाई इन कपड़ों में कैसे सेट होगी? यार अपना इसमें मुंह तो देख, किसी हीरो से कम नहीं है तू। यार बाबू भाई मजाक मत करो। भाई लोग आप ही बताओ कमेंट करके, वीडियो को लाइक करना और चैनल को